आप देख रहे हैं हेडलाइन इंडिया न्यूज। बुलंदशहर ब्रेकिंग, कंपाउंडर पर गलत इंजेक्शन लगाने का आरोप। इंजेक्शन लगाने के तुरंत बाद महिला के मुंह से निकलने लगे झाग, जिसके बाद 52 वर्षीय महिला अनोखी उर्फ सुक्की ने तोड़ दिया दम। क्लिनिक के बाहर परिजनों का जमावड़ा, मौके पर पहुंची पुलिस। बुलंदशहर के नगर पालिका के सामने NK गोयल क्लिनिक का मामला। बुलंदशहर से संवाददाता सर्वेश उर्फ साक्षी चौधरी की रिपोर्ट। सद्भावनापूर्ण कार्य करने के लिए इसमें जब गलती होती है तब मुकदमा चाची में लेकर यहाँ पे आए दिखाया है। जौन डॉक्टर साहब ने देखा, इंजेक्शन कंपाउंडर ने जौन लगवाया है और उसे लगवाने के बाद जो 2-4 मिनट में ही मुंह में से झग आने लगे। हमने बोला डॉक्टर साहब मुंह में झग आ रहे हैं, तो कंपाउंडर ने एक ने देखते ही तुरंत साइड में होकर निकल के भैया इसे अस्पताल ले आओ। इन्हें क्या तकलीफ थी, किस लिए लेकर आए थे आप यहाँ? खांसी। हाँ। किसने लगाया था, कौन से डॉक्टर ने? MP गोयल। अब कहाँ है डॉक्टर? फरार हो गई वो जब कोई भी ना यहाँ पर कंपाउंडर है ना कोई यहाँ पर।